सबको एक सवाल सताता है, स्क्वाट करते वक्त ये घुटने क्यों क्रैक करते हैं? आज हम ये राज खोलेंगे। आप ही जब स्क्वाट करते हैं तो आपके नी जॉइंट्स कंप्रेस होते हैं और मूव करते हैं। ये मूवमेंट कभी कभी एक छोटी सी एयर बबल को रिलीज करता है जो बनाता है वो पॉप साउंड। इसको कहते हैं कविटेशन, मतलब गैस बबल्स टूट जाते हैं। ये बिल्कुल नॉर्मल है और जनरली सेफ भी। अगर कोई पेन नहीं है तो टेंशन नहीं लेने का, पर हाँ अगर दाढ़ हो तो जरूर एक एक्सपर्ट से मिलना चाहिए। वार्म अप, स्ट्रेचिंग और सही फॉर्म मेंटेन करके आप अपने जॉइंट्स को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो अगले स्क्वाट सेशन में अगर क्रैक सुना तो घबराना मत, यह सिर्फ आपके जॉइंट्स की एक छोटी सी पार्टी है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।